वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आ गया जी नैक्सट फ्लोर लैके एरिया ते सारा रखे ने कबूतर। पहले तो मझा विजिट कराइया सन, नवियां लैके आए सन। कबूतर के बाद अस रखे ने इस तो बाहर निकलांगे जी कमल पिंजरे का कमल सैटअप बनाया है परिंदे वास्ते। उस तो बाद ऐसा खरगोश वगैरह भी रखे ने कुछ। तो इतने बस है तुम बाकी सारा आल टू आल डेरा सारा बहुत बड़ा है। बाहर मेन गेट गाँव का खाता है जी। जानवर हैंडल करने वास्ते रखी है सोटी। आज तुम गाँव चेक वो तो मोड़ियाँ नहीं हुई। गाँव स्टार्ट हो गई हैं जी। गाँव स्टार्ट हो गई हैं, बहुत बहुत ज़्यादा गाँव ने। बच्चे ने गाँव के चुकला चुकला गोया जा रहे हैं जी। आप इस तो बाद वो सामने आ गया जी बाड़ा मझां का। सामने वो गड्डियाँ ने दुध लैन जा रहे हैं। अपना डेरे का मुंशी है फॉरमैन। फॉरमैन बंदा सब तो ज़्यादा खतरनाक है जी। बंदा नहीं मझां चक भी मार लें दुध ना देवे तो। सारा डेरा जी। फनी मामा अरशद। बच्चे ने पीछे पीछे मुंशी है डेरे का। क्या कर लो चिकना बच्चा दे। ठोकू ठोकू है वो बंदा ठोकू है। भी एक मोरा। ओके हम इतने करते हैं व्लॉग एंड। बाकी व्लॉग तुहानू बाद कोई होर वीडियो न्यू बना के खावांगे। फ्रैश हो रहे हैं। ओके अल्लाह हाफिज़।